नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश लखनऊ से वीकेपी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप लोग सक्सेसफुल हो, ये साल आपको नौकरी दिलवा दे और आप अपने माता पिता का नाम रोशन करें। इस वीडियो में बात करूंगा एमटीएस 2020 और सीएचएसएल 2019 के रिजल्ट के बारे में। मैंने 3 वीडियो बना चुका हूँ और हर वीडियो में मैं यही बताता हूँ कि रिजल्ट्स जो होंगे सेकंड और वीक ऑफ जैन में होंगे। बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं सर दिसंबर लास्ट में आ जाएगा। मैंने आपसे फिर भी कह रहा हूँ सेकंड वीक ऑफ जैन तक वेट करें, 15 जनवरी तक आप वेट करें, आपके रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। मे बी उससे आगे भी हो सकते हैं, लेकिन आप सोच रहे हैं अगर जल्दी आ जाएंगे तो अब ज़्यादातर एसएससी जो रिजल्ट्स अनाउंस करती है वो फ्राइडे को करती है। तो मे बी परसों, जो आज वेडनेसडे है, थर्सडे फ्राइडे, परसों फ्राइडे है, तो उसमें शायद हो सकता है कि कोई रिजल्ट आ जाए, लेकिन मुझे चांसेस 0% लग रहे हैं। ज़्यादातर चांसेस लग रहे हैं कि जो नेक्स्ट फ्राइडे होगा, मतलब 15 जनवरी के आसपास वाला, तो उसमें रिजल्ट आने की संभावना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, और आपको कोई भी क्वारी चाहिए, आपको किसी भी एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो आपको मैं इस वीडियो पे आपको डिस्क्रिप्शन में आप कमेंट कर सकते हैं और आप किसी भी तरीके की जानकारी पा सकते हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं कल नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।